टेडी आज तुम्हारा हन्नू डे, आज तुम्हारा हन्नू डे है। चलो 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 चलो। आ गया टेडी बाथरूम में। What am I doing? I am grooming my Valentine on Valentine's Day. All set to take a bath? तो गाइस आज हमारा टेडी का हन्नू डे था, तो आज उसको नहलाया है और ये देखो नहलाने के बाद बेड पे आया है। कैसे हरकतें कर रहा है, कैसी कैसी अपने आप को। टेडी आजा बेटा, टेडू आजा, हेयर ड्राई कर तुम्हारा। कम कम नहीं, खींचा नहीं, इसको खींचा नहीं। आजा आजा, पागल हो गया ये, ऐसे ही करता है, नहाने के बाद पागल हो जाता है एकदम से। टेडी चलो आओ इधर पापा। हाँ हाँ कर। टेडी क्या कर रहे हो तुम ये हैं? चलो जल्दी से दीदी से करवाओ। चलो बैठो। आगे का भी स्कूबी आजा आजा, स्कूबी तुम भी नहाओगे? डर रहे हो हैं स्कूबू? स्कूबू तू भी नहाओगा? टेडी तो नहा लिया। हाँ? ये देखो कैसे उछल रहा है टेडी, भाग रहा है। सिम्बा सिम्बा और बस अब इसके मैं थोड़ी सी ग्रूमिंग कर दूँ। और देखो ये हम लोग ने मंगवाया फर्स्ट टाइम पॉ बाम इसके पैरों के लिए। हेम पॉ बाम है ये देखिए, फर्स्ट टाइम लगा रहा हूँ, देखते हैं कैसा होता है इसका पॉ बाम ये। हाँ देखो
जा रहे हो? कम कम। ये तेजू का परफ्यूम मैंने मंगवाया, पहली बार मंगवाया है, बाथरूम ब्लूम करके डॉग परफ्यूम है। और ये भी हफ्त वालों का है, हेड्स फॉर टेल्स। ये देखिए, आप भी मंगा सकते हो। और देखते हैं कैसा है इसका फ्रेग्रेंस। तेजू तो एकदम स्मार्ट बन के नहा धो के और खुशबू भी करेगा। कहाँ लगाऊं मैं तेरे? संभाल दिया? हाँ, बस। Good. Now you go. You can go now. ओके गाइस, वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। और आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो, और आया तो प्लीज़ लाइक कर देगा और सब्सक्राइब कर देगा। और ऐसे और वीडियोस आपको चाहिए इंटरेस्टिंग के लिए, इंटरेस्टिंग वीडियोस डॉग्स के, तो और मैं बनाऊंगा, ऐसे और सारे वीडियोस बनाऊंगा, कोशिश करूंगा और आपके लिए। और बस आपके लिए बाय बाय। Hey डी, तेजू, तो बहुत स्मार्ट लग रहा है तू तो। स्मार्ट है।